Hi guys, welcome back to YouTube channel. My name is Asha and I am Sana and we are the Dumb Dwarf. So guys, आज हम पता है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने वाले हैं. पर हमेशा इंटरेस्टिंग होती है, but this is something different and interesting and unique and मतलब words कम है इस time. मतलब हम खुद excited है देखने के लिए. तो guys, वीडियो का टाइटल आपको हमारे टाइटल से पता चल गया होगा, आई बिकेम मुस्लिम, जो कि है रोजी गैब्रियल की. हाँ, तो मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ वीडियो में देखने के लिए कि एक्चुअली में क्या क्या उसने फील करा होगा, कि कैसे क्या हुआ सारी चीजें. तो मैं बड़ी एक्साइटेड हूँ सही. यस गाइस, प्लस जैसे हमने रोजी गैब्रियल की पहले वीडियो देखी थी तो हमें ये पता था कि वो ट्रैवलिंग करने के लिए आई थी बेसिकली. अब वो वहां पे जाके मतलब मुस्लिम बन गई और क्या उसकी लाइफ स्टोरी रही, तो हमें जानने के लाइक बहुत ऐसा देखना है. क्योंकि उसने बताया, उसने मेरे को बताया था, कह रही हूँ, उसने हमें बताया, वीडियो में बताया था एग्जैक्टली कि हम पर्सनल थोड़ी थी. उसने अपनी वीडियो में बताया था हमें. ओके सना, अपने वीडियो में बताया था कि वो बहुत ऐसे मेंटल उसको वो हो रहा था, डिप्रेशन वगैरह. फिर वो पाकिस्तान आई, फिर मतलब थी एक वीडियो उसकी बड़ी अच्छी. तो हम देखते हैं कि अब क्या है. और आप लोग ये मत समझना कि हम रोजी गैब्रियल से बात करते हैं, काश कर सकते हो. हाँ, तो बड़े एक्साइटेड है. जाओ जाके सब्सक्राइब कर दो चैनल पे, और अगर रोजी गैब्रियल के चैनल से आए हो तो भी सब्सक्राइब कर देना और लाइक भी कर देना. गाइस, आई एम वेरी एक्साइटेड. आर यू? इफ यू आर देन लाइक. यस, लेट्स गो. Was from the beginning of time, of course, you know that it is a way of life in which you subjugate your will to the will of Allah subhanahu wa ta'ala and you acquire peace in your life. That's what you want to do. That's what Allah subhanahu wa ta'ala wanted for us. We have complicated things in our lives. He just wants us to have a simple life and just do certain things the way He wants us to do, because He's the one who built us. He knows, He has the manual to work this body and soul properly. So you have done your research and now you want to, you may call it a conversion or a reversion or whatever names you give it, but deep down you know, and you know that it's a beautiful way of life that you want to pursue. So everyone is a part. Okay, testify first. You have to testify. You start with it. Okay, मैं बड़ी इंटरेस्टिंग हूँ, मतलब इंटरेस्टिंग कह रही हूँ, एक्साइटेड हूँ देखने के लिए क्या होगा. देखते हैं. अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व रसूलुहु. मींस आई टेस्टिफाई that there is no God except Allah subhanahu wa ta'ala. And I testify that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his servant and prophet. And a prophet. Okay. That's what we testify. That is the meaning. One more rest. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Full name. मोहम्मद है वो अल्लाह के रसूल है. अच्छा, ओ नाउ यू हैव एंटर्ड द वे ऑफ लाइफ ऑफ इस्लाम. नाउ यू आर अ मुस्लिम. मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह. एंड इट्स प्रोबब्ली द बिगेस्ट थिंग, द बिगेस्ट डे ऑफ माय लाइफ टू डू दिस. एंड आई थैंक दी फॉर प्रेजेंटिंग दिस अपॉर्चुनिटी टू मी. देयर इज अनदर टेनेंट दैट आई टॉक टू यू अबाउट इन द कार, दैट इन इस्लाम we have, you are in Islam now, you're a Muslim, but we must tell you that in Islam, the detailed Iman is, I'll just recite it and then I'll translate it, you don't have to recite it. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawm al-akhiri wa qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. It means that I believe Allah subhanahu wa ta'ala is the one true Lord. And in this we say that Allah subhanahu wa ta'ala is the only one true Lord. And we believe in all the books that He sent to all the prophets. We believe in all the angels,
that the Prophet has told us about, and we believe in the day of judgment, the day of resurrection, and we, and in the end we say that we believe in the day of resurrection as well. But in the middle, it's the most important thing that we believe that whatever good comes to us, and whatever things that we consider and deem that has happened bad to us, there's no good, no bad. It's all from Allah subhanahu wa ta'ala. It's all a test in this life. We just have to go through it and pass it. So this is Islam. And I don't know how to congratulate you. You should do it. Wow. ये लेडीज और मतलब कौन है, मतलब शायद ये जिनके साथ रहती होगी ना. वो सो गाइज वीडियो एंड हो गई, यही है पूरी वीडियो, मतलब पीछे बैकग्राउंड में सफ़ेद था. तो गाइस मेरे को तो बड़ी अच्छी लगी वीडियो, मतलब उसने खुद अपनी मर्जी से करा चेंज, क्योंकि यार ये सबके मन की बिलीव होते हैं मतलब कि वो किसी और रिलीजन की कन्वर्ट करे, तो मतलब उसको मतलब जहां लगा, अच्छा लगा. अपने फेथ की बात होती है, अपना अपना ओपिनियन, अपनी अपनी चॉइस, वो एग्जैक्टली. बट बड़ी अच्छी चीज थी वो, मैं उसकी शक्ल देख रही थी और उसके एक एक एक्सप्रेशन में ऐसा लग रहा था कि शी रियली वॉन्ट टू डू दिस. हाँ मतलब, और मतलब कितनी लाइक वैसी बात होती है कि वो बाहर से ट्रैवल करने आई थी और उसको इतना लाइक अच्छा लगा. Exactly. और उसने क्या मतलब उसके मन में आया कि उसने सोचा कि मैं इस्लाम कबूल करूंगी, तो दैट इज अ वेरी ग्रेट थिंग. सही में एग्जैक्टली. मतलब मैं वहाँ के लोगों को भी बोलती हूँ कि कितने अच्छे होंगे, या फिर इतना उन्होंने उसको ऐसा क्या फील कराया कि उसको ऐसा लगा कि दिस इज व्हाट आई रियली वांट इन माय लाइफ, और मैं ये करना चाहती हूँ, या फिर क्योंकि वो बहुत ज्यादा मेंटली परेशान थी और वो कंट्री में आके उसका बहुत अच्छा फील हुआ और इतना अच्छा फील हुआ कि यू नो. ऐसे चाहती हूँ कि काश रोजी गैब्रियल ने अपने अभी कुछ बताया होता कि उसको कैसा लगा, थोड़ी सी वीडियो में आई विश कि वो अपना ओपिनियन देती तो हमें बड़ा अच्छा लगता देख के. बट वो पूरा जो प्रोसेस था, इट वाज सो प्योर, और ऐसे मन में लग रहा था कि वाओ, मतलब शी इज डूइंग समथिंग फॉर हरसेल्फ जिसको अच्छा लगा. हाँ एग्जैक्टली. और वो जो वो बोल रहे थे, उनको क्या बोलते हैं वैसे मुझे पता नहीं है, वो बोलते हैं क्या बोलते हैं जो निकाह पढ़ते हैं उनको बोलते हैं ना, मौलवी. हाँ मौलवी थे ना वो. हाँ वो भी उन्हें उसे कितने अच्छे से एक्सप्लेन कर रहे थे कि हाउ, मतलब उन्हें समझ नहीं आ रहा था हाउ टू कंग्रेचुलेट हर, बट ही वाज हैप्पी टू फॉर हर. जो आसपास में थी, मेरे ख्याल से ना मैंने पढ़ा था कि रोजी ने वहीं पे किसी से शादी करी है, तो एक ऐसे उनके घर वाले थे. और एक चीज लगी, जैसे इंडिया से या पाकिस्तान से, मतलब अपने इंडिया से अगर मैं बात करूँ तो हम जैसे फॉरेन में जाते तो मैं सोचते हैं कि हम वेस्टर्न कल्चर को ही अडॉप्ट करेंगे मोस्टली. एग्जैक्टली. बट डिफरेंट कोई फॉरेन से आके ऐसे हमारे कंट्री लाइक ऐसे कर, और वैसे ना हमें भी करना चाहिए कि जरूरी नहीं है कि हम वेस्टर्न कल्चर में बिल्कुल ढली जाए, हमें भी उनको थोड़ा अपना कल्चर दिखाना चाहिए कि यू नो दिस इज हम जो ये. हाँ, मतलब वही तो बात है ना कि मतलब उन लोगों ने उसे दिखाया और उसको इतना अच्छा लगा कि उसने अपना कल्चर छोड़ के लाइक मेन पॉइंट द बेस्ट पार्ट. सही है, मेरे को देखनी यार इसको, अपने वेडिंग में कुछ डालना चाहिए था, फिर अपना कुछ ऐसे ना बयान, क्या पता सून ये डाले कुछ ना कुछ अपनी वेडिंग से रिलेटेड या फिर कुछ भी. तो गाइस बड़े मजे आए वीडियो देख के, मेरे को बहुत प्योर वीडियो लगी सीरियसली. मेरे को भी गाइस, मतलब ऐसा लगा कि कुछ ऐसे है, मतलब एक मतलब सिर्फ उसने क्लिप डाल रखी थी और लाइक बहुत अच्छा लगा देख के, मतलब प्योर परफेक्ट वर्ड. तो गाइज आप बताओ कि आपका रिएक्शन क्या था कमेंट्स में, आप सरप्राइज हुए अगर कोई किसी ने पहली बार देखा हमारी तरह, तो अगर आप सरप्राइज हुए तो वो भी कमेंट्स में बता सकते हैं. सो दैट वाज अ रिएक्शन, जेन्युइन रिएक्शन जो हमें लगा, एंड दैट वाज इट. थैंक यू वॉचिंग, बाय.